स्कूल के बाद पपी पापा का वेट कर रहा होता है, लेकिन उसके पापा एक सड़क खड्डे में गिर के मर जाते हैं। उनका अंतिम संस्कार किया जाता है। अब पपी फैसला करता है कि वो सारे खड्डों को भर देगा। पपी पैसा इकट्ठा करने के लिए हलवाई का काम करता है। वो वैग सिलने का काम भी करता है और अंडे बेचता है। वो बहुत से पैसे कमा लेता है और दुकान से कंक्रीट का सामान लेने जाता है। पपी अब खड्डे भरने जा रहा है और सभी खड्डों को भर देता है। पपी ने सारे खड्डे भर दिए ताकि किसी और की जान ना जाए। इसके लिए एक लाइक तो बनता है।